तो वो मेडिसिन तो इसके इफेक्ट्स को काउंटरैक्ट करने जी। में लग जाती है। आप जो मेरी बॉडी में मेरे को दिक्कत आ रही है, मेरे को सांस लेने में दिक्कत आ रही है, मैं पफ ले रहा हूँ, हुँ, तो वो वहीं पे वो उसको इलास्टिसिटी उसकी मेंटेन हो रही है, हुँ, और धीरे धीरे क्या करके क्या होता है कि वो इलास्टिसिटी खत्म होती खत्म रहती है। होती तो मेरा जो लंग्स है, लंग्स क्या, हार्ट, एवरीथिंग, है। हर चीज हमारी रिलैक्स होती है, एक्सपेंड होती है, और फिर श्रिंक होती है। ऐसी हर जगह हमारी कॉन्ट्रैक्शंस और रिलैक्सेशन है, वो चाहे मेरे लंग्स हैं, वो चाहे मेरा हार्ट है, मेरा चाहे ब्रेन है, मेरी नर्व्स हैं, हर चीज ऐसे ही काम करती जी, है। जितने भी मेरा सिस्टम है, मेरा नर्वस सिस्टम है, जो खुद काम करता है, जी। क्योंकि हम सांस भी कॉन्शियसली नहीं लेते,